तो दोस्तों गर्मियों का जो मौसम है वो स्टार्ट हो चुका है और हमको अब जरूरत पड़ने वाली है एक एसी की। और बहुत सारे लोग जो है एसी खरीदने के लिए सोच रहे हैं, प्लान कर रहे हैं, पर वो कंफ्यूज हैं कई टर्म्स के बीच में कि इन्वर्टर एसी क्या होता है, और अगर हम इन्वर्टर एसी लेते हैं तो क्या वो इन्वर्टर से चलेगा, और स्टार क्या होते हैं, 3 स्टार 5 स्टार ये क्या होते हैं, और मेरे को 1 टन का एसी लेना चाहिए, 1.5 टन का या फिर 2 टन का, क्या फर्क है इनमें। तो दोस्तों इन्हीं के ऊपर हम बात करेंगे इस वीडियो में। मैं हूं दिवेश और आप देख रहे हैं टेक्निकल गुरुदेव। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि इन्वर्टर एसी और एक नॉर्मल एसी में क्या फर्क होता है और इन्वर्टर एसी होता क्या है। बहुत लोगों को लगता है कि इन्वर्टर एसी जो होता है वो इन्वर्टर से चल जाएगा, पर ऐसा देखिए बिल्कुल भी नहीं है। तो हम बात करते हैं कि जो नॉर्मल एसी होते हैं वो कैसे काम करते हैं। तो नॉर्मल एसी को जब हम ऑन करते हैं तो आपने देखा होगा कि ऑन करते ही वो 1-2 मिनट के बाद रूम को ठंडा करना शुरू कर देते हैं, और जब वो ऑन होते हैं, जब उनका जो कूलिंग ऑन होती है, तो आपने देखा होगा लाइट को जो है वो एकदम से झटका सा लगता है, एक डिम कर देते हैं वो पूरी लाइट को। और वो इसलिए होता है क्योंकि जो उनका कंप्रेसर है वो एकदम से पूरी फुल स्पीड पे चलता है, जितनी उसकी स्पीड है 100% जितनी उसकी स्पीड है उस पे जो है वो ऑन होता है। और रूम को ठंडा करने के बाद जो भी आप टेम्परेचर सेट करते हैं उस टेम्परेचर को अचीव करने के बाद, जैसे कि आपने 20 का टेम्परेचर सेट किया तो 20 की टेम्परेचर को अचीव कर लेता है, उसके बाद फिर वो और थोड़ा सा टेम्परेचर को नीचे लेके जाता है, कम से कम 18 तक, और 18 के बाद फिर जो है वो कंप्रेसर को बंद कर देता है। उसके 5-10 मिनट बाद जब आपका जो रूम का टेम्परेचर है वो बढ़ने लग जाता है, जब 22-23 पे पहुंच जाता है, तो वो दोबारा कंप्रेसर को ऑन कर देता है फुल स्पीड में, जितनी उसकी स्पीड है 100 पे मतलब। और उसके बाद फिर वो दोबारा जैसे अचीव कर लेता है 18, मतलब 20 आपने सेट किया था पर वो 18 तक लेके जाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था। 18 जैसे ही वो टेम्परेचर अचीव कर लेता है 18 का, उसके बाद फिर उसको दोबारा बंद कर देता है, और बीच में जो है फैन चलता रहता है बस। तो ऐसे जो है वो काम करता है, एकदम से झटके से चलता है और एकदम से बंद हो जाता है, और 5 मिनट चलता है फिर 10 मिनट बंद रखता है, 5 मिनट चलता है फिर 10 मिनट बंद रखता है। तो ऐसे जो है एक नॉर्मल एसी जो हमारे अब तक हम यूज करते आए वो काम करते हैं। अब बात करते हैं कि इन्वर्टर एसी जो होता है वो कैसे काम करता है। तो इन्वर्टर एसी के अंदर जो कंप्रेसर होता है, सबसे बड़ी बात होती है कि वो अपनी स्पीड को चेंज कर सकता है। उसका जो कंप्रेसर है वो एक ज्यादा स्पीड पे भी चल सकता है, एक बीच की स्पीड पे भी चल सकता है, और एक बिल्कुल कम स्पीड पे भी चल सकता है। नॉर्मल एसी का जो कंप्रेसर है वो सिर्फ ज्यादा 100 स्पीड पे ही चल सकता है, या फिर बिल्कुल बंद हो जाएगा। दो ही उसमें चांसेस हैं, वो या तो आप फुल स्पीड पे चलेगा या फिर बिल्कुल बंद हो जाएगा। तो इन्वर्टर एसी कैसे काम करता है, जब इसको ऑन करते हैं तो उसका जो कंप्रेसर है वो धीरे धीरे 100 की स्पीड पे पहुंच जाता है, मतलब जितनी उसकी फुल स्पीड है उस पर पहुंच जाता है। उसके बाद जो भी आपने टेम्परेचर सेट किया है, जैसे कि आपने 20 किया है, इसमें भी मान लेते हैं, तो उस 20 के टेम्परेचर को अचीव करने के बाद वो क्या करेगा, अपनी स्पीड को कम कर देगा। कंप्रेसर बंद नहीं होगा जैसे कि नॉर्मल एसी में होता था, इसमें कंप्रेसर चलता रहता है पर उसकी जो स्पीड है उसको कम कर देता है। तो पहले 100 पे चल रहा था और अब चल रहा है वो 20 या 30 की स्पीड पे। तो 20-30 की स्पीड पे जो है वो चलता रहता है। उससे क्या होता है कि आपका जो टेम्परेचर था 20 का वो मेंटेन रहता है, बना रहता है, और वो कांस्टेंट जो है हर टाइम चलता ही रहता है, उसका कंप्रेसर बंद नहीं होता। तो उस वजह से उसको एकदम से तेजी से चलाने की जरूरत नहीं है और फिर बंद होने की जरूरत नहीं है। उसमें क्या होता है, ज्यादा बिजली कंज्यूम करता है एसी, जो नॉर्मल एसी होता है कि बहुत तेजी से चला फिर बंद हो गया, बहुत तेजी से चला फिर बंद हो गया। इसमें एक बार तेजी से चलना है उसे, उसके बाद वो एक नॉर्मल एक कम स्पीड पे 20 या 30 की स्पीड पे चलता रहता है आपके टेम्परेचर के हिसाब से। तो उसी वजह से जो इलेक्ट्रिसिटी है वो बहुत कम खाता है। दोस्तों ये फर्क होता है एक इन्वर्टर एसी में और एक नॉर्मल एसी में। अब सवाल उठता है कि आपको इन्वर्टर एसी लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो देखिए, अगर आपका कंजप्शन बहुत ज्यादा है, ये इन्वर्टर एसी इलेक्ट्रिसिटी तो बचाता ही है, सीधी बात है। जब वो एक नॉर्मल स्पीड पे चल रहा है तो वो कंज्यूम भी जो है इलेक्ट्रिसिटी बहुत कम करेगा। बहुत कम भी नहीं बोल सकते कि ये समझ लीजिए कि अगर वो 100% कर रहा है तो इसकी इलेक्ट्रिसिटी जो है 80 के करीब रहेगी, तो 20% का जो है आपका कुछ फायदा ये कर देगा। तो उन लोगों के लिए तो ये फायदेमंद है जो कि कम से कम पूरे दिन एसी को चलाते हैं या पूरी रात चलाते हैं, तो उनके लिए इन्वर्टर एसी फायदेमंद है। पर जो एकदम से कभी अपने घर में आए और उन्होंने 1-2 घंटे एसी चलाया और फिर उसके बाद बंद कर दिया, फिर किसी दिन 1-2 घंटे चलाया या शाम को 1-2 घंटे चलाया, तो उनके लिए कोई ज्यादा फायदेमंद ये मेरे को नहीं लगता है। अब उसके बाद बात कर लेते हैं कि इन्वर्टर एसी जो है कौन कौन सी एसी में आता है। तो इन्वर्टर एसी जो है सिर्फ आपको स्प्लिट एसी के अंदर ही मिलेगा, विंडो एसी के अंदर आपको नहीं मिलेगा। और अगर आपको ये नहीं पता है कि स्प्लिट एसी और विंडो एसी क्या होता है, तो उसके लिए मैं बता देता हूं कि जो विंडो एसी होता है वो आपकी विंडो के अंदर लगता है, और एक पूरी यूनिट होती है जो आपकी विंडो में फिट हो जाती है, और उससे जो है वो आपके रूम को ठंडा कर पाता है। स्प्लिट एसी के अंदर 2 यूनिट होती है, एक यूनिट आपके रूम के अंदर लगती है और एक आपके रूम के बाहर लगती है। और रूम के बाहर जो होती है वो होती है मेन यूनिट, जो कि जिसके अंदर गैस होती है, कंप्रेसर होता है, और वहां से पाइपलाइन के जरिए वो अंदर जो यूनिट लगी है वो वहां से जो है हवा हमको अंदर रूम में देता है, जिससे रूम जो है ठंडा होता है। अब उसके बाद बात कर लेते हैं कि स्टार क्या होता है।
3 स्टार लेनी चाहिए, मेरे को 5 स्टार लेनी चाहिए। बहुत लोग ये सोचते हैं। तो दोस्तों जो स्टार है वो डोनेट करता है इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन को, कि वो कितनी इलेक्ट्रिसिटी लेते हैं, और ये हर साल चेंज होता रहता है। जो इसकी वैल्यू है वो हर साल चेंज होती रहती है। जैसे 3 स्टार की वैल्यू इस साल कुछ है तो अगले साल कुछ और हो जाएगी, वो थोड़ी बढ़ जाएगी, तो चेंज होती रहती है। तो बेसिकली मैं आपको एक आसान भाषा में समझाता हूं कि आपको कौन सी स्टार की एसी लेनी चाहिए, 3 स्टार की या 5 स्टार की। अगर आपका 24 घंटे में एसी जो है 3 से 4 घंटे चलता है, या 3 से 4 घंटे आप चलाने वाले हैं, तो आपको एक 3 स्टार एसी जो है वो सही रहेगी आपके लिए। आपको 5 स्टार एसी लेने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आप उसमें 5-6 रुपए और एक्स्ट्रा डाल के एक 5 स्टार एसी लेंगे तो आपके लिए कोई ज्यादा फायदेमंद नहीं रहेगी। आपको एक 3 स्टार एसी आपके लिए सफिशिएंट रहेगी। उसके बाद बात कर लेते हैं कि अगर आपका कंजप्शन बहुत ज्यादा है, कि आप 24 घंटे में एटलीस्ट 12-13 घंटे आप अपनी जो है एसी को चलाते हैं या 10 घंटे चलाते हैं, तो आपके लिए 5 स्टार एसी जो है फायदेमंद सौदा रहेगा। तो आप उस टाइम पे आप जो है 5 स्टार एसी ले सकते हैं। दोस्तों उसके बाद जो अगला क्वेश्चन होता है लोगों का कि 1 टन की एसी लूं, मैं 1.5 टन की एसी लूं, या फिर मैं 2 टन की एसी लूं, और मेरे को ये टन क्या होते हैं। तो दोस्तों ये टन जो होते हैं ये तो एक बहुत ज्यादा डीप उसमें पहुंच जाएगा, तो आपको शायद समझ में नहीं आएगा, कंफ्यूज भी हो जाए। तो मैं आपको एक आसान भाषा में समझाता हूं कि आपके लिए कौन सी चीज सही रहेगी। तो दोस्तों 1 टन का जो एसी होता है, एक जो छोटा रूम होगा आपका, अगर एक छोटा रूम है तो उसके लिए 1 टन का जो एसी है वो अच्छा काम करता है। जो 1.5 टन का होता है वो एक मीडियम साइज का रूम है, उसके लिए अच्छा काम करता है। 2 टन का जो एसी होता है वो आपका एक लार्ज रूम है, बड़ा एक हॉल है, तो उसमें आप जो है 2 टन का एसी लगा सकते हैं, तो वहां पे जो है ये अच्छा काम करता है। उसके बाद बात करते हैं, बहुत लोग बोलते हैं अगर मैं 1 टन का एसी एक बड़े हॉल में लगाता हूं तो क्या वो ठंडा नहीं करेगा। हाँ वो ठंडा करेगा, पर उसको बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा उस पूरे रूम को ठंडा करने के लिए, उस पूरे हॉल को ठंडा करने के लिए, क्योंकि जो वो छोटा सा एक एसी है 1 टन का, और वो आप इतना बड़ा उसको रूम दे दिया है, उतना बड़ा एरिया दे दिया है जिसको उसको ठंडा करना है, तो उसको सी बात उसको बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा। तो उसी वजह से हम लोग बड़े एरिया में 2 टन का एसी लगाते हैं। और जो नॉर्मल रूम होते हैं, जो कि ज्यादातर सबके घर में एक नॉर्मल रूम ही होते हैं, तो उसमें एक 1.5 टन का एसी अच्छा काम करता है। और 1.5 टन का ऐसा है कि मीडियम साइज का, ना ज्यादा छोटा ना ज्यादा बड़ा, तो आपके एक रूम में 1.5 टन का एसी जो है बिल्कुल सही काम करता है। और ज्यादातर जो है कम से कम 70% जो है 1.5 टन के एसी बिकते हैं एक घरों के लिए। तो इसीलिए बिकते हैं क्योंकि हमारे रूम का जो साइज है ऑलमोस्ट सबका सेम ही रहता है, थोड़ा बड़ा थोड़ा ज्यादा, कुछ इतना बड़ा होता नहीं है कि हॉल तो होता नहीं है किसी का। तो आपके लिए 1.5 टन का जो एसी है वो सही रहेगा। आई होप दोस्तों आपको एसी के बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। और अब अगर आप किसी दुकान पे एसी खरीदने जाते हैं तो शायद आपको इन टर्म्स से जो है कंफ्यूजन नहीं होगी और आपके सर के ऊपर से नहीं निकलेंगे। तो आपको ये सब चीजें समझ में आ जाएगी और आप एक अच्छे से अपने घर के लिए एक अच्छा एसी जो है खरीद के ला सकते हैं। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और मेरे चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। और अगर आपको ये वीडियो ज्यादा ही अच्छी लगी है तो दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूलें, जिससे वो भी एसी लेते टाइम इन सारे टर्म्स के साथ कंफ्यूज ना हो और वो भी एक अच्छा एसी अपने लिए खरीद पाए। दोस्तों अभी के लिए इतना ही। थैंक यू। सपोर्ट अस इंडिया।